क्या आपकी नाक बंद है या नाक से पानी बह रहा है? तो किसी भी इनहेलर या स्प्रे का यूज करने से पहले ध्यान दें कि आपके चेहरे पर ऐसे थैले होते हैं जो कि बलगम से भर जाते हैं, जिसके कारण आपको सांस लेने में तकलीफ होती है। तो सबसे पहले इस तरह से 1 मिनट तक सर्कुलेशन मोशन में मसाज करते जाना है। देन सेकंड, अपने नोज ब्रिज पर इस तरह से 1 मिनट तक सर्कुलेशन मोशन में मसाज करें। आप ब्लड सर्कुलेशन सुधारेंगे और तुरंत ही आपको सांस लेने में आसानी होगी।